आज के अमेजिंग सेशन आज के अमेजिंग सेशन पे। और ये सारे सेशंस बाय द वे आपको अवेलेबल होंगे यूट्यूब पे भी रिकॉर्डेड। अगर आप आज अटेंड कर रहे हैं, अगर आपकी फैमिली इसको देखना समझना चाहे और इसका वैल्यू लेना चाहे, तो यूट्यूब पे मेरे ही नाम से ऋषभ शर्मा वेलनेस कोच के नाम से यूट्यूब चैनल है। आप उसमें पुरानी वीडियोस भी देख सकते हैं और डेफिनेटली हम इसको भी टाइमली अपलोड करेंगे, राइट। तो वेलकम एवरीवन एंड वेलनेस लिविंग प्रोग्राम, जिसमें हम बेटर एंड क्वालिटी लाइफ कैसे लीड करें इस पे हम बात करते हैं। और आज का जो टॉपिक है, आज का जो हम एक हवा है, भूत है, एक और गलतफहमी जो बहुत सारे लोगों को हो जाती है रिलेटेड टू यूरिक एसिड, उसकी रियलिटी को समझेंगे कि रियलिटी क्या है एग्जैक्टली exactly। अगर बात करें हाई यूरिक एसिड की, तो एक्चुअली इट्स नॉट अ डिजीज, ये रियलिटी है। और अभी तक हमने इसको बहुत बड़ी गंभीर बीमारी माना हुआ है। एक्चुअली ये डिजीज नहीं है। व्हाट इज दिस यूरिक एसिड, पहले तो इसके कॉन्सेप्ट को समझते हैं। ये यूरिक एसिड होता क्या है, व्हाट इज यूरिक एसिड। अगर बात करें यूरिक एसिड की, तो यूरिक एसिड एक हमारी सबकी बॉडी का नेचुरल वेस्ट प्रोडक्ट है ना। हम सबकी बॉडी में एक प्रोसेस है ना, हम कुछ खाते हैं, उस खाने से पोषक तत्व मिलते हैं, यानी न्यूट्रिशन वैल्यू मिलती है। अभी तक हम नहीं सोच के खाते थे, बट अब हम कॉन्शियस होके खा रहे हैं कि हमें खाना है जिससे हमें न्यूट्रिशन मिले, हमारी बॉडी को एनर्जी मिले, हमारी बॉडी फिट हो, हेल्दी हो। और उससे पहले तो होता था 3 इंच की जुबान को सेटिस्फाई करते रहते हैं, जो पसंद था वही खाते थे। लेकिन अब जो खाना हम खा रहे हैं वो इस कॉन्शियसनेस से खा रहे हैं कि हमें न्यूट्रिशन मिले। और उसके बाद जो उस खाने से कुछ उस खाने में जो काम का सामान नहीं होता, मेरी बॉडी क्या करती है उसको लार्ज इंटेस्टाइन्स और उसके बाद फिर मेरे एक्सक्रीटरी सिस्टम के थ्रू मेरे एक्सक्रीट आउट कर देती है, बॉडी से निकाल देती है ना। यूरिनेशन या स्टूल पास होता है, उसको बोलते हैं वेस्ट प्रोडक्ट, मेरी बॉडी से निकल जाता है, ये एक प्रोसेस है, राइट। बिल्कुल वैसे ही हमारी बॉडी का इंटरनल एक मैकेनिज्म है जिसमें हमारी बॉडी सेल्स का एक स्ट्रक्चर है। वी आर मेड अप ऑफ सेल्स। कितने सेल्स? 100 ट्रिलियन सेल्स ऑन एन अप्रोक्स, ऐसा बोला जाता है। साइंस कहती है कि एक बॉडी, ह्यूमन बॉडी 100 ट्रिलियन सेल से बनी है। और अब बात करें यूरिक एसिड की, तो ये एक नेचुरल वेस्ट प्रोडक्ट है। ये आपकी बॉडी में भी है, मेरी बॉडी में भी है, सबकी बॉडी में है, सब ह्यूमन बॉडीज के अंदर है। इट्स अ नेचुरल वेस्ट प्रोडक्ट। एवरी ह्यूमन बॉडी कंटेन्स दिस यूरिक एसिड। हर कोई इस यूरिक एसिड को उनके अंदर बनता है। अब होता कैसे है ये, हमारे बॉडी के सेल्स ब्रेक डाउन होते हैं, टूटते हैं। और उसके बाद हमारी जो उस टूटने के बाद जो वो सारा गंद होता है, वो यूरिक एसिड के तौर पे हमारी बॉडी में आता है। लेकिन गुड न्यूज, जो बॉडी हेल्दी होती है उनकी बॉडी में हेल्दी किडनी फंक्शन होता है। उनकी बॉडी में वो किडनी क्या करती है, फिल्टर कर देती है, और फिल्टर करके यूरिक एसिड को बाहर फेंक देती है। चैलेंज कहाँ आता है? चैलेंज आता है जब ये यूरिक एसिड हमारी किडनी फिल्टर नहीं कर पा रही होती, राइट। और उसके बाद ये यूरिक एसिड क्या होने लग जाता है, हमारे बॉडी में बढ़ने लग जाता है, इसका लेवल बढ़ने लग जाता है। अब ये लेवल वाइज अगर बात करें तो कितने लेवल पे होना चाहिए, अगर हम राइट पैरामीटर्स की बात करें, तो अगर फीमेल्स की बात करें तो 2 to 6, बिटवीन 2 to 6 अगर लेवल यूनिट्स हैं, तो एक हेल्दी बॉडी है, यानी कि उनकी बॉडी में यूरिक एसिड बनता है और निकलता है, इट्स नॉर्मल। और मेल की बात करें तो 3 to 7, बिटवीन 3 to 7 एक मेल बॉडी में यूरिक एसिड बनता है और निकलता है, राइट। अब ये हमने समझ लिया यूरिक एसिड क्या है। यूरिक एसिड एक नेचुरल वेस्ट प्रोडक्ट है। सेल्स के ब्रेकडाउन होने से हमारे बॉडी में यूरिक एसिड आता है, बनता है, और उसके बाद किडनी फिल्टर करके निकाल देती है। लेकिन किन बॉडीज में ये यूरिक एसिड लेवल बढ़ जाते हैं, हाई यूरिक एसिड हो जाता है, वो दो ही कंडीशन में हो सकता है। कंडीशन नंबर 1, फिल्टर कौन कर रहा है हमारी बॉडी में यूरिक एसिड को? किडनी, है ना। अगर किडनी का फंक्शन किसी तरीके से हमारे पुअर हो जाता है, राइट, और वो कैसे पुअर हो सकता है हमें पता है। हमारे अगर डाइट में इम्बैलेंस है, लाइफस्टाइल में इम्बैलेंस है, और हमारा अगर विजरल फैट, अब जो आपको हम एजुकेट करते हैं ना, कि आपका विजरल फैट अगर बढ़ जाता है, तो आपका आपका किडनी फंक्शन, लिवर फंक्शन, हार्ट फंक्शन, ये सब पुअर हो जाता है। जस्ट गिव मी 1 मिनट। करेक्ट। तो अगर आपका किडनी फंक्शन अप टू द मार्क नहीं है, तो क्या होगा?
यूरिक एसिड आपके अंदर बढ़ने लग जाएगा, लेवल बढ़ने लग जाएगा। जो फीमेल में होना चाहिए 2 से 6, मेल में होना चाहिए 3 से 7, उस लेवल से ऊपर होगा और आपको बोला जाएगा अब आपकी कंडीशन है हाई यूरिक एसिड। ये है कंडीशन नंबर 1। अगर किडनी फंक्शन नहीं कर पा रही, और मैंने बता दिया किडनी फंक्शन किस केस में नहीं कर पाती, किडनी फंक्शन 2 केसेस में नहीं कर पाती। जब हमारा डाइट इम्बैलेंस है, लाइफस्टाइल इम्बैलेंस है, और वेरी इंपॉर्टेंट हमारा विजरल फैट, जो पेट के पास की चर्बी है, जो सबसे ज्यादा हम इग्नोरेंट होता हो जाते हैं ना, स्पेशली हिंदुस्तानी। हम मैं भी वैसे कंफर्टेबल था, मैं भी एक टाइम पे बोलता था कि हाथ पैर मुंह तो पतला है, सिर्फ पेट के पास ही तो है फैट, निकाल देंगे। लेकिन वो पेट के पास वाला फैट ही सबसे खतरनाक फैट होता है, उसी पर काम हमें करना है, विजरल फैट। क्योंकि अगर हमने उस पर काम नहीं करा तो ये सारे चैलेंजेस आएंगे। और अभी किडनी फंक्शन तो एक चीज है, लिवर, हार्ट, ये सब जो है ना वाइटल ऑर्गन्स हमारे भगवान जी ने यहाँ पे दिए हैं, इस मेन ट्रंक एरिया में दिए हैं। तो वी नीड टू बी वेरी केयरफुल। तो अब नॉर्मल किडनी फंक्शन, या फिर दूसरा जो कंडीशन हो जाता है यूरिक एसिड बढ़ने के पीछे, कई लोग इसको गलत मिथ्याओं से सोच देखते हैं। अरे यूरिक एसिड हो गया मतलब प्रोटीन बंद कर दो, यूरिक एसिड हो गया तो मतलब अब छोले राजमा टमाटर पालक ये सब बंद कर दो। और डॉक्टर भी बोल देते हैं, क्योंकि डॉक्टर की भी नॉलेज न्यूट्रिशन और डाइट पे उतनी है जितनी हमारी मेडिसिन में है। आई एम वेरी वेरी ओपन अबाउट इट एंड आई एम वेरी ऑनेस्ट अबाउट इट। डॉक्टर्स को भी सुनी सुनाई बातों के साथ ही चलना होता है, तो उनको भी एक्चुअल नहीं पता होता वो ये सब बंद क्यों करवा रहे हैं। इट्स नॉट बिकॉज ऑफ प्रोटीन, क्योंकि कोई भी कोई भी साइंटिफिकली प्रूवन फैक्ट नहीं है, रिसर्च नहीं है कि यूरिक एसिड प्रोटीन हाई की वजह से बढ़ता है। इट्स जस्ट बिकॉज ऑफ प्यूरिन। हमारे कुछ खाने के तत्वों में एक प्यूरिन मात्रा होती है, प्यूरिन इज अगेन वेस्ट प्रोडक्ट जो उस यूरिक एसिड को बढ़ाता है। वो प्यूरिन होता है जिसकी वजह से आपको कुछ चीजों को रिस्ट्रिक्ट किया जाता है। डेफिनेटली उसमें वेजिटेरियन ऑप्शन में यही आता है, छोले राजमा पालक ये सब आता है, पर तब भी इसमें इतना हाई लेवल का प्यूरिन नहीं होता। हाई लेवल का प्यूरिन किस में पाया जाता है, ज्यादातर नॉनवेज प्रोडक्ट्स में, प्लस अल्कोहल में, ऐसी चीजों में हाई लेवल का प्यूरिन, और कुछ डेयरी प्रोडक्ट्स में हाई लेवल का प्यूरिन पाया जाता है। तो अंडरस्टैंड दिस। आपकी बॉडी में यूरिक एसिड दो ही कंडीशन से बढ़ सकता है, एक जब आपकी किडनी फंक्शन नहीं कर पा रही, फिल्टर नहीं कर पा रही, और दूसरा जब आपके खाने में जंक फूड ज्यादा है, गलत सामान ज्यादा है, या आप नॉन वेजिटेरियन हाई लेवल के हो, बहुत बहुत हार्डकोर नॉन वेजिटेरियन हो, या अल्कोहल कंजम्पशन आपका ज्यादा है ना। तो आपकी बॉडी में क्या होगा, प्यूरिन की मात्रा बढ़ेगी, और जिस वजह से यूरिक एसिड लेवल्स बढ़ जाएंगे। और ये यूरिक एसिड क्या होते हैं, इफेक्ट्स ऑफ यूरिक एसिड, इसके बढ़ने से क्या होता है, दो चीजें होती है। एक होता है गाउट, गठिया, और दूसरा होता है किडनी स्टोन्स। ये दो ही आपको रिजल्ट इसके बाद मिलते हैं जब यूरिक एसिड आपकी बॉडी में बढ़ जाता है। एक गठिया, गठिया बाय बोलते हैं जिसको। वो क्या होता है, आपकी बॉडी के अंदर ऐसे छोटे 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 क्रिस्टल्स, अभी मैं आपको दिखाऊं तो शायद इसमें एक फोटो में भी है। ये देखिए, ये जो है ना गठिया, ये छोटे छोटे क्रिस्टल्स आपके स्पेशली इन अफेक्टेड एरियाज में पाए जाते हैं। ये जो बिग टो होता है हमारे पैर का, बड़ा वाला अंगूठा, उसके उसके वहां पर ये जमना शुरू हो जाते हैं, या हड्डियों के बीच में ये निडल जैसे क्रिस्टल, ये जो चुभने वाले, ऐसे सुइयों की तरह चुभने वाले ये जो निडल्स है ना, काफी सारे इकट्ठे होकर आपकी बॉडी में एक जगह पे इकट्ठे होने लग जाते हैं। ज्यादातर ये जगह बनाते हैं अपनी दो हड्डियों के बीच में, जॉइंट्स में। तभी जब हाई यूरिक एसिड होता है और गठिया या गाउट का चैलेंज होता है, आपको बहुत बुरे वाला पेन होता है, क्योंकि अंदर से सुइयां चुभ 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 रही होती है आपको। वो सुइयां क्या है, वो ये यूरिक एसिड का लेवल हाई हो चुका है, आपकी किडनी फिल्टर नहीं कर पा रही, या आपके खाने में अभी कुछ करेक्शन होनी जरूरी है। आप ऐसे कुछ खाने खा रहे हैं जिसमें प्यूरिन की मात्रा हाई है, ये टर्म समझिए, प्यूरिन नॉट प्रोटीन। यूरिक एसिड का कोई रिलेशन नहीं है प्रोटीन से। ये मैं अगर बात बोल रहा हूँ ओपनली एंड आई एम गोइंग टू पोस्ट इट ऑन यूट्यूब, ये बहुत क्लैरिटी है। और ये साइंटिफिकली, अभी मैं आपको एक रिसर्च पेपर भी दिखाऊंगा जिसमें देर इज नो कनेक्शन ऑफ प्रोटीन एंड प्यूर यूरिक एसिड। और मैंने कहा ना, कुछ डॉक्टर, और कई बार तो डॉक्टर एक्चुअली प्रोटीन बंद नहीं करता, डॉक्टर बोलता वही सब सामान है कि आपको छोले नहीं खाने, राजमा नहीं खाने, आपको नॉनवेज आइटम्स नहीं खानी, डेयरी प्रोडक्ट्स नहीं खाने। अब ज्यादातर ये आइटम्स में आप रियलाइज करते हो तो इन आइटम्स में प्रोटीन होता है। आपको डॉक्टर बोल रहा है खाना नहीं खाना, और आपका दिमाग समझ रहा है प्रोटीन नहीं खाना, तो आप कंफ्यूज हो जाते हो।
और तभी हमारे कम्युनिटी में कई बार जब हम किसी की हेल्प करते हैं तो वो कहता है अरे मुझे करना तो है बट आपके तो शेक में प्रोटीन है, और शेक में प्रोटीन है मतलब मेरा यूरिक एसिड मेरे को बढ़ा हुआ है ऑलरेडी, मेरे को तो चैलेंजेस है, मेरा तो ये चैलेंज और बिगड़ जाएगा, जबकि ऐसा नहीं है। जबकि उल्टा हुआ है, अभी आपको मैं टेस्टिमनीज के साथ प्रूफ करके दिखाऊंगा, राइट। ऐसा ऐसा हमारे पास अब तो बहुत सारी टेस्टिमनीज है, और अब तो ये प्रॉपर हमारे पास एजुकेशन प्रोग्राम है जो पहले नहीं होते थे आज से 10 साल पहले। लेकिन अब हम यही समझाते हैं कि ये आपके हाई यूरिक एसिड का कनेक्शन है सिर्फ या तो किडनी का अबनॉर्मल फंक्शन, या आपकी बॉडी के अंदर कुछ गलत सामान खाने के फॉर्म में अभी जा रहा है, जिस वजह से आपकी बॉडी में हाई यूरिक एसिड हो रहा है, राइट। और दूसरा कंडीशन में किडनी स्टोन, सब जानते ही हैं, किडनी में स्टोन्स हो जाते हैं, वो भी बहुत बुरा वाला कंडीशन है, प्रोसेस है, राइट। फैक्टर्स क्या है, किन वजहों से ये सब होता है, क्या क्या रीजंस है यूरिक एसिड आपकी बॉडी में, किस एज में सबसे ज्यादा हाई होने की चांसेस है, मिडिल एज, क्योंकि यहाँ तक आते आते हम अपना ध्यान नहीं रखते, काम काज में ज्यादा उलझे होते हैं, करियर ओरिएंटेड ज्यादा होते हैं, अपने आप को इग्नोर कर रहे होते हैं, तो वी आर नॉट टेकिंग केयर ऑफ डाइट लाइफस्टाइल। साथ साथ कई लोगों की फैमिली हिस्ट्री भी होती है गठिया की, गाउट की, और उनकी बॉडी के अंदर ऑलरेडी उनके पेरेंट्स से उनको मिला होता है, यूरिक एसिड लेवल्स बिगड़े हुए होते हैं, राइट। कई बार फैमिली हिस्ट्री होती है, क्या इसको इसको डोमिनेट किया जा सकता है? 100% इसको डोमिनेट किया जा सकता है विद योर डाइट एंड लाइफस्टाइल करेक्शन, राइट। लेकिन यस, ये रीजन है, ओबेसिटी बहुत बड़ा रीजन है, मैंने बताया, जैसा जब वजन बढ़ेगा पेट के पास चर्बी बढ़ेगी, आपकी किडनी फंक्शन नहीं कर पाएगी, क्योंकि सारे वाइटल ऑर्गन्स आपके पेट के अंदर ही है, तो जितना ज्यादा चर्बी का स्तर बढ़ता रहेगा उस पर प्रेशर पड़ता रहेगा ऑर्गन पे, एंड यू आर नॉट एबल टू, योर ऑर्गन्स आर नॉट एबल टू परफॉर्म इन अ राइट वे। हाई ब्लड प्रेशर, हाई ब्लड प्रेशर कैसे? क्योंकि जब आपका ब्लड प्रेशर हाई होता है, आप क्या खाते हो? आप दवा खाते हो, और वो दवा बड़ा पॉजिटिव इफेक्ट देती है। क्या पॉजिटिव इफेक्ट देती है? आपकी ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करती है। लेकिन क्या सिर्फ पॉजिटिव इफेक्ट है उसका? नेगेटिव इफेक्ट नहीं है, बहुत बड़ा नेगेटिव इफेक्ट है। वो आपकी किडनी और लिवर को जाके डैमेज करती है, उनकी फंक्शन को, उनकी वर्किंग को रोकती है। और हम बीपी की दवाइयां ऐसी 20-20 15-15 साल से खा रहे हैं, बिना ये सोचे कि दवा खाई और वो चीज रिजॉल्व नहीं हुई, तो मतलब प्रॉब्लम कुछ और है। दवा तो सिर्फ दबाएगी, सिम्टम को रोकेगी कुछ टाइम के लिए, लेकिन फिर वापस 24 घंटे बाद खानी पड़ती है या 12 घंटे बाद खानी पड़ती है। तो आपने जड़ पे काम नहीं करा, यानी कि रूट कॉज क्या है? समवेयर अभी रूट कॉज है आपकी डाइट में, लाइफस्टाइल में इम्बैलेंस, जिस वजह से आपका वेट बढ़ा हुआ है, आपके खाने में सॉल्ट मात्रा ज्यादा है, सोडियम की मात्रा ज्यादा है, जिस वजह से आपको हाई बीपी है। डायबिटीज, हमारा नेशन डायबिटिक कैपिटल, क्यों? क्योंकि खाने में सिंपल कार्ब्स, शुगर का इंटेक ज्यादा हो रहा है हमारे, हर शादी फंक्शन, हर त्योहार, हर कई बार तो गम के मौके पे भी, है ना, नाना जी की दादाजी की बरसी है तो वही वाली खीर, वही वाला हलवा जो उनको पसंद था खाओ ताकि उनकी आत्मा तृप्त हो। अल्टीमेटली हमें मीठे के बहाने चाहिए, हम सारे बहाने निकालते हैं और हम सब गलत सलत खाते हैं, जिस वजह से चैलेंजेस आ रहे हैं। किडनी डिजीजेस, बहुत सारी रीजंस में किडनी डिजीज, आपकी बॉडी को किडनी में किडनी का कोई चैलेंज होता है जिस वजह से ये यूरिक एसिड बढ़ जाता है। रेज्ड ट्राइग्लिसराइड लेवल, हम कुछ जंक तला भुना जो खाते हैं, कई बार नमकीन, पैक्ड फूड, पैक्ड आइटम्स, उस वजह से भी रहता है। लाइफस्टाइल के बहुत सारे कंडीशंस, जिसमें हम अल्कोहल ज्यादा लेते हैं, नॉन वेज डाइट ज्यादा लेते हैं, सॉल्टी शुगरी खाना ज्यादा खाते हैं, फैटी सब्सटेंस जो आज हमारे हिंदुस्तान में के हर फूड चेन में आ चुका है। फिर हमारा सोने पे सुहागा, जो हमें एक्सरसाइज करके अपनी बॉडी को थोड़ा सा कष्ट देकर हेल्दी रखना था, आज वो हम कर नहीं रहे। सेडेंट्री लाइफस्टाइल हो गई है, सारा दिन बैठे रहते हैं, गाड़ी में गए, ऑफिस में गए, उसके बाद वापस गाड़ी में बैठे, फिर वापस घर आ गए, बैठे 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 काम हो गए। होम मेकर्स भी अब मेजोरिटी काम डेलीगेट करके सिर्फ इंस्ट्रक्शंस देती हैं हेल्पर्स को, ये करना है वो करना है, तो उतना आज वैसा वाला सिचुएशन नहीं है। पहले पोचे बैठ के लगाए जाते थे प्रॉपर स्क्वाट पोजीशन में, आज वो सब कंडीशन है नहीं, बिकॉज हमारे पास फैसिलिटीज ज्यादा हो चुकी है, विच इज नॉट बैड। लेकिन हमें कुछ तो करना होगा ना अपनी बॉडी की एनर्जी को यूटिलाइज करने के लिए, और पहले एनर्जी डालने के लिए, जो आज हम आलस फील कर रहे हैं। और बड़े सारे रीजंस में मैंने बता दिया, विजरल फैट जो आप लोगों का कॉम्पोजिशन आता है ना, जो 4 यूनिट से ऊपर नहीं होना चाहिए, चाहे आप मेल है चाहे फीमेल। जैसे ही आपका 4% से ऊपर जाता है, आप रिस्क पे आ जाते हैं, और जितना ज्यादा बढ़ता रहता है, हम कई बार गोला लगाते हैं ना सेंटर पे, अगर आज आप फिजिकल क्लब में हो, आप अपने इस पे फोकस करना, विजरल फैट पे, तीसरे पैरामीटर पे होता है वेट, बॉडी फैट और विजरल फैट। और अगर आपका ये 8 है, मतलब डबल हो चुका है, 12 है तो ये ट्रिपल हो चुका है, 16 है
4 गुना ज्यादा हो चुका है, रिस्क बढ़ता जा रहा है। अब आपको कभी भी हार्ट इश्यूज, लिवर इश्यूज, किडनी इश्यूज, डराना नहीं चाहता मैं, बट रियलिटी बता रहा हूँ, कभी भी हो सकता है। आपको इस पे काम करना है। फिर कई बार हम कुछ ऐसी मेडिसिन लेते हैं, कई बार कीमो या रेडिएशंस की वजह से हमारी बॉडी के अंदर अच्छे सेल्स भी मर जाते हैं, तो उस वजह से भी हमारी बॉडी का यूरिक एसिड लेवल बढ़ जाता है। मेडिकेशन इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर, बहुत बड़ा फैक्टर है जिस वजह से यूरिक एसिड बढ़ता है, क्योंकि डेफिनेटली हर मेडिसिन का सीधा इंपैक्ट आपके किडनी और लिवर पे होता है। हर मेडिसिन का साइड इफेक्ट आपको मिलेगा, कोई मेडिसिन आज तक नहीं बनी विदाउट साइड इफेक्ट। अब ज्यादातर जो आइटम्स हम खा लेते हैं जिसमें प्यूरिन होता है वो ये सब है, वेजिटेबल सोर्स में ये सारी आइटम्स है, जिसमें आप कॉलीफ्लावर, फूल गोभी, स्पिनच, पालक, मशरूम, ग्रीन पीस, मटर, बीन्स, पीस, लेंटिल्स जो दालें होती हैं, ओट्स, ओट मील, ये तत्व है, इस इन सारे खाने में प्यूरिन पाया जाता है। बट अगर आप मुझसे पर्सनली पूछें क्या वेजिटेरियन सोर्स में इतना प्यूरिन है कि यूरिक एसिड बढ़ेगा, माय आंसर इज नो, इतना प्यूरिन नहीं है कि आपका यूरिक एसिड बहुत डिस्टर्ब होगा। आपका बहुत ज्यादा यूरिक एसिड डिस्टर्ब हो सकता है नॉन वेज आइटम्स पे से, स्पेशली समुद्र से मिलने वाला जो सी फूड हम खाते हैं, रेड मीट, जिसमें आपको पता है रेड मीट गोट यानी कि बकरे का मीट होता है, स्पेशली ऑर्गन मीट, उसमें से भी भेजा, गुर्दा, कलेजी जो हमें कुछ लोग खाते हैं, उससे चांसेस बढ़ जाते हैं, आपकी बॉडी के अंदर प्यूरिन की मात्रा हाई हो जाती है, जिस वजह से यूरिक एसिड कंडीशन आपकी क्रिएट हो जाती है। हाई यूरिक एसिड, यूरिक एसिड तो सब में है, हाई यूरिक एसिड हमें राइट वर्ड यूज करना है। हाई यूरिक एसिड उनकी बॉडी में होता है जो ये सब खाना ज्यादा खा रहे होते हैं। बट अगर आप मुझसे पर्सनली पूछे क्या वेजिटेरियन सोर्स से होता है, मैं बोलूंगा नहीं, वेजिटेरियन सोर्स से नहीं होता। अगर आपकी बॉडी का ओवरऑल हेल्थ अच्छा है, हाँ अगर ये क्रिएट हो गया तो आप अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन अपनी बॉडी को हेल्दी कीजिए, अपने विजरल फैट को नॉर्मल पैरामीटर्स पे लेकर आइए, अपना ओबेसिटी पर काम करिए, तो क्या होने वाला है, 100% आपकी बॉडी से यूरिक एसिड लेवल नॉर्मल रेंज पे आने वाले हैं। और बहुत इंपॉर्टेंट चीज है अल्कोहल। अभी तक तो कुछ लोगों को ये भी गलत फहमी थी, किडनी स्टोन्स हो गए, जो हुए क्यों होंगे किडनी स्टोन्स, यूरिक एसिड हाई की वजह से। क्यों यूरिक एसिड हाई हुआ होगा, या तो किडनी फंक्शन नहीं कर रही, या हमारे कुछ ऐसे खाने हमारे अंदर जा रहे हैं, चीजें जा रही है जिसमें प्यूरिन की मात्रा हाई है। और सलाह क्या मिलती है, अरे बियर पियो, बियर से किडनी स्टोन्स निकल जाएंगे। देखो रियलिटी देखो, जागो ग्राहक जागो, अल्कोहल स्पेशली बियर सबसे ज्यादा रिस्क बढ़ा देता है आपके अंदर कटिया का, गाउट का। और बियर में सबसे ज्यादा अमाउंट ऑफ प्यूरिन होता है, और बोला क्या जाता है अभी तक, दोस्त यार रिश्तेदार और खुश हो गए, कई बार तो दोस्त पार्टी करते हैं, अरे अब तो पी पी के निकाल अपना किडनी स्टोन्स, नहीं निकलेगा और बढ़ेगा। सो अवॉइड करना है, सी फूड, रेड मीट को बिल्कुल बंद करना है। अगर ऐसी सिचुएशन आपकी बॉडी में आ चुकी है, मैं तो करूँ नहीं आई तब भी न्योता क्यों दे रहे हो, बच के रहो, अवॉइड करो रेड मीट और सी फूड को। जितना भी ऑर्गन मीट होता है उसको बंद कीजिए, रिस्ट्रिक्ट कीजिए, शुगर और फैट को कम से कम लीजिए, क्योंकि ये सारा चीजें अंदर जाके गंदगी बनाती है, और वो चीजें वेस्ट प्रोडक्ट आपका अंदर बढ़ता चला जाता है, जिस वजह से ये सारे चैलेंजेस बढ़ते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्या करें कि आपको यूरिक एसिड है तो उसमें आप इंप्रूव करें, लेवल नॉर्मल करें, और हो सकता है, और अगर नहीं है तो कभी भी ना हो आपको ये चैलेंज, पानी का इंटेक पे रोज काम करें, हेल्दी वेट को अपने मेंटेन करें, बहुत जरूरी है, अपना वेट लूज करें अगर अभी आपका वेट ज्यादा है, स्पेशली पेट के पास की चर्बी ज्यादा है, आज नहीं तो कल कभी भी कोई भी बम फट सकता है, इस पे काम करना ही करना है। फिजिकल एक्टिविटी का उसको रूटीन का पार्ट बनाए। ये है वो स्टडी जो वन ऑफ द टॉप मोस्ट रिप्यूटेड स्टडीज में से एक है, जो जिसपे आप पूरा ब्लाइंड ट्रस्ट कर सकते हैं, द शंघाई मेंस हेल्थ स्टडी, जो पब्लिश की गई थी 2011 में जनवरी 28 की। उस स्टडी में लिखा हुआ है साफ साफ, अगर आप देखेंगे तो ये 15/17 पॉइंट पे, कि कोई एसोसिएशन नहीं पाया गया रिसर्च और बहुत सारे साइंटिफिक एविडेंस के साथ प्रोटीन इनटेक और यूरिक एसिड का। there is no evidence have been reported between your protein intake and uric acid. This is clearly mentioned in the Shanghai Men's Health Study, जो कि बहुत रेप्यूटेड एक स्टडीज में से माना जाता है, रिसर्च मानी जाती है, क्योंकि ये बहुत इंटेंसिव स्टडीज कंक्लूड करते हैं, बहुत सारे लोगों पे टेस्ट करते हैं, तो जाके ये स्टडीज क्रिएट करते हैं। तो आज के बाद कोई आपको बोले यूरिक एसिड हाय, प्रोटीन नहीं लेना, अरे प्रोटीन लेने से ये होगा वो होगा, आप उसे बता सकते हैं कि एक्चुअल रियलिटी क्या है। प्रोटीन नहीं, प्यूरिन इज द कल्प्रेट, और आपकी बॉडी के अंदर जो चीजें सिचुएशन बिगड़ रही है वो आपके वेट की वजह से बिगड़ सकती है, आपके डाइट और लाइफस्टाइल की वजह से बिगड़ सकती है। फॉर दैट यू नीड टू बी केयरफुल। तो प्यूरिन जो मैंने बताया एक ऐसा प्रेजेंट लिविंग थिंग है जो बहुत सारे खानों में पाया जाता है, जो मैंने अभी आपको बताए, और ज्यादातर उनका उनका
एक कोइंसिडेंस है कि वो ज्यादातर उन्हीं आइटम्स में पाया जाता है जो प्रोटीन रिच फूड होते हैं, है ना। तो इस वजह से हमने अभी तक प्रोटीन को कल्प्रेट माना था, जबकि प्रोटीन इज नॉट द कल्प्रेट, प्यूरिन इज द कल्प्रेट, वो गलत हमने ट्रांसलेट किया था। तो अभी तक अगर आपके अंदर का ये भूत अभी तक था कि यूरिक एसिड इज कनेक्टेड विद प्रोटीन, प्रोटीन ज्यादा, प्रोटीन हम लेंगे तो हमारे साथ ये चैलेंजेस आएंगे, तो अब वो अब तक मेरे को लगता है पूरी तरीके से हट गया होगा। और कुछ टेस्टिमनीज के साथ मैं ये बात प्रूफ करके दिखाता हूँ अभी आपको, जिन्होंने हमारा शेक पिया, एक बार नहीं 2 बार पिया पूरे दिन में, और उन्होंने अपना वेट कंट्रोल किया, उनका यूरिक एसिड लेवल जो बढ़े हुए थे वो नॉर्मल हुए। और अभी तक अगर आपको डर लगता था यूरिक एसिड एक डिजीज, एक बीमारी है, इट्स नॉट ट्रू। यूरिक एसिड एक जस्ट हम सबकी बॉडी में होने वाला नेचुरल प्रोसेस है, नेचुरल वेस्ट प्रोडक्ट है, जो सबकी बॉडी में बनता है और हमारी बॉडी से निकल जाता है, वॉइड हो जाता है, किडनी फिल्टर कर देती है। बट नहीं करने के पीछे आज हमने रीजन समझे, उसके लिए हमने क्या करना है हमने समझा। और उसके साथ साथ इसको जिंदगी भर अगर हमने इस चैलेंज से बच के रहना है, तो व्हाट एक्शंस वी नीड टू टेक, आज हमने वो सारी क्लैरिटी ली। साथ में अब वी हैव सम पीपल, वी हैव सम टेस्टिमनीज। क्या छवि जी इस वक्त हैं क्या रोहतक से, ऑल द वे फ्रॉम रोहतक? या और कोई लोग जिनका यूरिक एसिड बढ़ा हुआ था, ये शेक लिया उन्होंने, और ये शेक में हमारे प्रोटीन भी है, वी गिव 25-30 ग्राम प्रोटीन, 25 से 30 ग्राम प्रोटीन देते हैं हम, उसके बावजूद ये देखो आ गए कुछ अमेजिंग लोग आ गए। तो धनबाद चलते हैं फटाफट, धनबाद में पहले पूछते हैं, फिर गीता जी से बात करेंगे, थोड़ी थोड़ी बात सबसे करेंगे। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग सर। हाय, मेरा नाम जसप्रीत है। हाय जसप्रीत जी, जी बताइए। सर, मैंने यहाँ पे जो कम्युनिटी ज्वाइन करने से पहले मुझे यूरिक एसिड था, उसके लिए मुझे पैरों में बहुत दर्द रहती थी। तो डॉक्टर ने मुझे प्रोटीन लेने के लिए मना किया था। बट यहाँ की गाइडेंस एंड सब, हमारे जो एजुकेशन सेशंस होते हैं उससे मैंने नॉलेज लिया कि ये प्रोटीन से नहीं प्योरीन से होता है। मैंने प्रॉपर अपने लाइफस्टाइल और खान पान का सुधार किया। तो नाउ आई एम लीडिंग मेडिसिन फ्री लाइफ सर। अमेजिंग। और यूरिक एसिड लेवल नॉर्मल हो गया आपका? हाँ जी। और आपने इस कम्युनिटी में कितना वेट लॉस किया जसप्रीत जी? 30 जी। 13 किलो? 30 30 30। 30, ओके, अरे वाह क्या बात है, 30 kg वेट लॉस कर लिया। तो डेफिनेटली मैंने कहा ना, जो प्रेशर पड़ रहा होगा, जो पेट के पास की चर्बी होगी, डेफिनेटली आपका फैट सारा स्टमक पे होगा। हाँ जी। तो देखा सारा वो जो था कंडीशन, वो हाई कहीं ना कहीं ओबेसिटी और ओवरवेट कंडीशंस की वजह से भी हो सकता है, गलत खान पान की वजह से हो सकता है। तो वो चीजें करेक्ट करी और नॉर्मल हो गया। प्राउड ऑफ यू, कॉन्ग्रेचुलेशन। और मुझे पता जब इनके पास नया नया ये पहुंचा था, तो इनकी वाइफ ने कहा या तो ये डब्बे रहेंगे या मैं रहूंगी। इन्होंने कहा कोई बात नहीं, डब्बे रह लेंगे, तू देख ले अपना क्या करना है। और कई बार ऐसे आपको स्ट्रॉन्ग डिसीजन लेने होते हैं, है ना। जी गीता जी, गुड मॉर्निंग सर। आपको दूसरा डिवाइस बंद करना होगा, दूसरे डिवाइस से आवाज आएगी, गूंजेगी, उसकी ऑडियो बंद कर दीजिए। जी चलो, जब तक गीता जी आ रही है, एक बार हम चलते हैं सीमा जी के पास। जी सीमा जी, अनम्यूट करिए। गुड। हाय, मेरा नाम सीमा है। हाय सीमा जी। मुझे अभी 1.5 महीना हुआ है जुड़े हुए जी। इस कम्युनिटी से। लेकिन उस टाइम पे, जिस टाइम मैं गई थी, उस टाइम मुझे बहुत ज्यादा पेन था और यूरिक एसिड भी मुझे हाई लेवल पे था। हम्म। और साइटिका की प्रॉब्लम थी, नींद मुझे आती नहीं थी। ओके। तो अब सब यही कहते थे, डॉक्टर के पास गए तो उन्होंने कहा कि आपको दालें, राजमा, छोले ये सब नहीं खाने हैं। जी। और प्रोटीन की सारी चीजें मैंने बंद कर रखी थी, हम्म। इसलिए मेरी बॉडी में बहुत ज्यादा वीकनेस थी और मुझे बहुत लो फील होता था। हम्म। मुझे ना जीने का मन ही नहीं करता था कि मुझे जीना है। ऐसे लगता था मैं तो मर जाऊंगी, बस नहीं होगा, मेरा हो गया, टाइम आ गया है बस। ओके। तो रात को मैंने बेटी से कहा मेरा तो हो गया बस, अब मुझे नहीं पता मैं कितने दिन जीऊंगी। तो बेटी नेक्स्ट डे मुझे यहाँ लेके आई है। ओके। तो हम मोती नगर क्लब से जुड़े, अमेजिंग। मनीष सर के साथ। जी। तो तब से 1.5 महीना हो गया मुझे। लेकिन उसके बाद से मुझे ना तो जैसे 3 दिन के अंदर ही मुझे रिजल्ट मिला, तीन वाह। दिन में ही मुझे पेन में बहुत ज्यादा रिलीफ मिला। ये अमेजिंग। लगा लो 50 से 60% मुझे रिलीफ था, इवन ज्यादा ही। अमेजिंग। और नींद भी मुझे आने लगी तभी 4 दिन के अंदर ही। हम्म। मैं आराम से सोई। वाह। जैसे मुझे मोनोपोज का टाइम भी चल रहा था, तो इसलिए दिक्कत ज्यादा थी, बहुत ज्यादा। हम्म।
तो मैं यही सोचती थी, मैंने बहुत मेडिसिन ली लेकिन किसी तरह से भी आराम नहीं था मुझे। हम्म। पूरी पूरी रात जगती थी, हाथ पैरों में जलन, और माइंड मेरा, डिप्रेशन भी था मुझे। ओके। तो अब 1.5 महीने में लेकिन कितना इम्प्रूवमेंट ओवरऑल? 1.5 महीने में मुझे ये है कि डिप्रेशन भी नहीं है, अब मैं क्या खुश बात, रहती हूँ। क्या बात है। अमेजिंग, मजा आ गया। और अब वो पेन वगैरह जो आप बता रहे थे ड्यू टू हाई यूरिक एसिड, अब वो नहीं हो रहा? नहीं, अब नहीं है। और डर लगा था आपको पहले प्रोटीन लेते वक्त कि प्रोटीन ले रही हूँ? लगा था ये ना? तो लगा था पहले तो। आज आपको क्लैरिटी हुई एजुकेशन से, और जी अंडरस्टैंडिंग क्लियर हुई आपकी? जी जी, बिल्कुल। कीप इट अप, ऐसे रिजल्ट लाइए। 1.5 महीने में कुछ वेट लॉस भी हुआ आपका? 3 kg। 3 किलो। कॉन्ग्रेचुलेशन, क्या बात है। और आपकी स्माइल बहुत प्यारी लग रही है सीमा जी। कीप स्माइलिंग लाइक दिस, कीप शाइनिंग। थैंक यू सो मच। थैंक यू हमें इंस्पायर करने के लिए। हाँ जी, जनकपुरी क्लब कौन बताएगा? जल्दी जल्दी आओ। हाँ जी। गुड मॉर्निंग सर, मेरा नाम लक्ष्य है। हाय लक्ष्य जी। सर मेरे को भी बीपी यूरिक एसिड की प्रॉब्लम थी, क्योंकि मैं बाहर का बहुत खाता था। और मेरा विवर फैट 15.5 था, जो अब 9.5 आ रहा है। ओके, वाओ, फैंटास्टिक। तो चार और गुना बढ़ा हुआ था, और अभी भी थोड़ा सा है, वो काम करना है उस पर भी, है ना? ठीक। ग्रेट। और मैंने खाते पीते अपना वजन 14 किलो कम किया है। अमेजिंग। और यूरिक एसिड लेवल नॉर्मल आ गए आज? यस सर। कॉन्ग्रेचुलेशंस, फैंटास्टिक, कीप इट अप, ग्रेट लक्ष्य जी। ये देखा? तो देर इज नो कनेक्शन ऑफ प्रोटीन। हमारे तो यहाँ पे शेक प्रोटीन वाला ही होता है, और उसमें बाकी भी आपकी विटामिन मिनरल्स की कंप्लीशन होती है, उससे आपको रिजल्ट मिलता है। तो चलते हैं देहरादून क्लब। हाँ जी संगीता जी। गुड मॉर्निंग सर, गुड मॉर्निंग एवरीवन। नहीं नहीं, आवाज नहीं आ रही, दूर से आ एक रही है मिनट आप आवाज। इधर आ जाओ। थोड़ा सा और पास गुड आ जाए। मॉर्निंग सर। बहुत कम है आवाज। अभी भी आवाज कम। चलो एक बार देखो, दूसरे डिवाइस से देखो, आओ फिर से बात करो। जी, शशि जी, शशि गुप्ता जी। गुड मॉर्निंग सर, मेरा नाम शशि है। हाय, गुड मॉर्निंग। सर मेरे को भी अर्थराइटिस था, और जाम यूरिक एसिड मेरा बहुत ज्यादा बढ़ा हुआ था। नी पेन थे, बीपी की दवाई खाती थी। 2009 से मैं बीपी की दवाई खाती थी सर, वो मेरी बंद हो गई। वाओ। और यूरिक एसिड मेरा जैसे लग रहा था आज का सेशन मेरे लिए ही है आज स्पेशल। सर जो आपने बताया सारा कुछ मुझे था। मैं डॉक्टर के पास जाती थी, सारी मेरी दालें, कढ़ी चावल, राजमा, दही, इवन सारा कहते हैं आपने कि कोई प्रोटीन नहीं खाना आपने, ये हम्म। सब चीजें आपने खानी नहीं, आपके लिए नहीं बनी है ये। हम्म। तो सर ये सारी चीजें मैं नहीं खाती थी। तो उसके बाद भी दर्द तो वैसे के वैसे ही था, सारा पेन की दवाइयां देते थे वो, तो बस वही चले जा रहा था सारा। सर यहाँ पे मेरे को 16 महीने हो गए ज्वाइन किए हुए। तो सर 3 मंथ में मेरा बहुत अच्छा रिजल्ट आना शुरू हो गया था। मेरे घुटने का पेन बिल्कुल रिमूव हो गया था सारा। क्या बात है। और आप यूरिक एसिड लेवल चेक करवाया आपने? नहीं सर, चेक तो नहीं कराया, लेकिन मेरे को नीड नहीं लगती आप ऐसे लेकिन ना। यहाँ पर आप दालें शालें सब खाते हो, आपको वेलनेस हाँ कोच जी, गाइड करता दालें है? छोले राजमा सब बिल्कुल उबाल उबाल के खाते हैं, पूरा देखा? प्रोटीन लेते हैं सर। यहाँ पे वेलनेस कोच सब अलाउ करता है, क्योंकि ऑनेस्टली डाइट की और न्यूट्रिशन की नॉलेज डॉक्टर को नहीं है। उसके लिए तो डॉक्टर हमारे पास आते हैं, हमारे पास भी डॉक्टर आ रहे हैं एम्स सफदरजंग बड़े बड़े हॉस्पिटल से, जिनको हम डाइट करेक्शन दे रहे हैं, उनकी हेल्थ रिजल्ट्स क्रिएट कर रहे हैं। और उनको भी ये लगने लग जाता है गलती से कि इन सारी आइटम्स में प्रोटीन होता है, तो प्रोटीन कल्परेट है, जबकि ये एजुकेशन डॉक्टर को भी होनी चाहिए। तो डोंट वरी, यूट्यूब पे डालेंगे शायद। सर मेरी किडनी में स्टोन थे, मैंने 2 बार रिमूव भी कराया उसके लिए। तो वो कहते हैं रिमूव करा लो, रिफॉर्म हो जाएगा। सर मेरे को अभी मेरे को 16 महीने हो गए ज्वाइन किए, मेरे को उसके बाद कोई पेन नहीं उठा अभी तक। क्या बात है। अभी 16 साल भी हो जाएंगे तब भी नहीं होगा, अगर आप अपने रोज डाइट पे ऐसे काम करेंगे। नहीं, उन्होंने यही कहा, भरम डाला था कि आप करा तो रही हो, रिफॉर्म हो जाती है किडनी की वाला स्टोन ना। तो अभी तक तो मुझे कुछ ऐसा वाला पेन आया नहीं है। आएगा भी। अमेजिंग, थैंक यू सो मच। आपका वेट लॉस बताया आपने, वेट लॉस कितना हुआ? सर 17 kg। क्या बात है, 17 किलो वजन कम कर लिया। कॉन्ग्रेचुलेशन, थैंक यू सो मच शशि जी। थैंक यू फॉर इंस्पायरिंग अस। चलो, वैसे ऑलमोस्ट टाइम हो चुका है, बस इनसे से बात करेंगे, और हैंड रेज मत करना। लास्ट 3 लोग, संगीता जी, पूनम जी, और हमारे चैंपियन प्रेम जी। हाँ जी। गुड मॉर्निंग सर, मेरी आवाज आ रही है ना? आ रही है जी, जोरदार जबरदस्त जी, बताइए। हाय, मेरा नाम गीता वर्मा है। हाय गीता जी। सर मुझे यूरिक एसिड अर्थराइटिस हुआ था, तो यूरिक एसिड मेरा बहुत बड़ा हुआ था। और डॉक्टर ने जैसे मेरे, हमारा तो एयरफोर्स का था, डिफेंस का था, फिर भी उन्होंने मेरे जैसे राजमा छोले दालें ये बोला था कि इनको नहीं लेना है, और प्रोटीन के लिए मना कर दिया था।
कि आपको इन सब से प्रोटीन से दूर रहना है, नहीं तो आपकी और हड्डी बढ़ जाएगी। मेरी हड्डियां बढ़ने लगी थी सर, जैसे पैर की भी, कोहनी की भी। लेकिन इस हड्डियां कम्युनिटी में बढ़ती नहीं है, स्वेलिंग बढ़ती है हड्डियों में। सर वो निकल जाती है, जैसे अभी इसमें सूजन सूजन हो रही थी, करेक्ट, वो सूजन हो रही थी आपकी, इन्फ्लेमेशन हो रही थी जी। जी जी। तो सर फिर जब मैं इस कम्युन वो जैसे दवाइयां दे रहे थे, तो दवाइयां तो मेरी चलती थी, एक टाइम में 10 से 12 टैबलेट्स होती थी। 3 दिन पेन किलर रहते थे, क्योंकि मुझे दर्द बहुत ज्यादा होता था, पर डे रहता था सर। लेकिन इस कम्युनिटी में आने के बाद एजुकेशन के साथ पता चला कि इन सब में प्यूरिन होता है, प्रोटीन नहीं होता है। और सर जब से मैंने ये कम्युनिटी ज्वाइन करी, डेली मेरे खाने में दालें, कभी राजमा, छोले, सब कुछ रहता है। कोई यूरिक एसिड नहीं बढ़ा है। सारी रिपोर्ट्स नॉर्मल आती हैं। आज भी मैंने फुल बॉडी चेकअप कराया, कल रिपोर्ट बताऊंगी कि क्या है। कॉन्ग्रेचुलेशन, क्या एज है आपकी? 60 सर। 60। और आपका वेट लॉस कितना हो गया? अरे वाह, 25 kg मैंने हेल्दी वे में लॉस किया है। देखा आपने? सर अमित जी का भी बेहतरीन रिजल्ट है यूरिक एसिड का। क्या बात है, अमेजिंग। आइए। हमारे हमारे सबसे आइए। बम्पर रिजल्ट है, हमारे बीच में भी आ रहे हैं। ये देखो, ये बम्पर रिजल्ट, हमारे इंडिया के बम्पर रिजल्ट। बता दो सर अपना हाय टोटल वेट लॉस बता दो पहले तो। हाय, मेरा नाम अमित है सर। टोटल वेट लॉस है सर 86 kg। अरे वाह, इस बात पे तो बहुत जोरदार जबरदस्त क्लैप बनती है। हमारा इंडिया का बम्पर रिजल्ट 86 kg वेट कम। मेरे जैसा एक बंदा निकाल दिया इन्होंने, मेरे से भी ज्यादा वाला बंदा निकाल दिया इन्होंने। क्या बात है। और आपका भी यूरिक एसिड बढ़ा हुआ था? सर मेरा भी था और फादर का भी था। फादर का तो सर लेवल है ना, जो यूरिक एसिड का 12.5 13 ऐसे रहता था। और उनके पैर में इतना भयंकर दर्द था, वो रोते रहते थे, मतलब चल भी नहीं पाते थे, खड़े भी नहीं हो पाते थे। फिर जब डॉक्टर के दिखाया तो उसने सब ये प्रोटीन बंद किया, तो हाँ, हमने दाल चावल ये राजमा वगैरह सब बंद कर दिए। फिर जब मैंने ये कम्युनिटी ज्वाइन की तो शेक देना शुरू किया, तो उन्होंने यही लगा उन्हें कि फिर प्रोटीन दे रहा है, फिर दिक्कत आएगी। मैंने कहा कोई बात नहीं। जब आपका एक सेशन सुना उन्होंने प्रोटीन के बारे में कि इससे प्यूरिन से, तो उन्होंने शेक लेना शुरू किया फिर। और आज वो रिजल्ट है कि उनका लेवल 5 6 आता है, उन्हें कोई टैबलेट नहीं लेनी पड़ती। कॉन्ग्रेचुलेशन, अमेजिंग। और आपका भी अब लेवल नॉर्मल हो गया? मेरा भी सर बिल्कुल नॉर्मल आता है, कोई ये वो नहीं है यूरिक एसिड। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच अमित जी। लास्ट हम बात करेंगे, चलो लेके चलते हैं आपको ऑस्ट्रेलिया में, है ना, हमारे प्रेम जी के पास, हमारे चैंपियन ऑफ फिटनेस चैलेंज सीजन 7। अनम्यूट कीजिए, शॉर्ट में बताइएगा, ऑलरेडी वी आर ओवर टाइम। हाँ जी, अनम्यूट करिए सर, अभी आप म्यूट हो गए। हाँ जी। प्रेम नाम है मेरा। आए प्रेम जी। मैं ऑस्ट्रेलिया में हूँ, ऑफ कोर्स आपने आपको पता है। जी। तो लेकिन मेरे को अभी ये नहीं पता मैं कौन सा सेशन देख रहा हूँ। सुबह मॉर्निंग का सेशन है शायद। अभी मॉर्निंग का सेशन है, करेक्ट। ओके। मैंने एक्चुअली मेरे को पता नहीं था कैसे अटैच होना है, तो मैं काफ़ी देर से ट्राई कर रहा था। एनीवे, तो मैं इस कम्युनिटी में जनवरी 18 को आया था। तो मैंने अपना, खैर इश्यूज तो मेरे दो दो थे जिनके लिए मैं आया नहीं था। दैट इज ब्लड प्रेशर की, एक शाम को कैप्सूल लेता था और एक सुबह शुगर की लेता था। तो फिर भी मैंने 2 फिगर में शुगर कभी नहीं देखी थी। और ब्लड प्रेशर भी 130 वगैरह रहता था, 40। तो खैर मैं आया तो वेट लॉस के लिए था, 7 8 किलो करना था, जो कि कभी 20 किलो देखता हूँ कांटे पे, तो कभी क्या बात है, 19 किलो क्या रिड्यूस हो बात गया। है। 19 20 किलो वेट कम कर लिया। और हाँ। यूरिक एसिड का और इशू भी था आपको? नहीं, यूरिक एसिड तो नहीं था खैर, अच्छा। और यूरिक एसिड नॉर्मल था। हम्म। तो लेकिन बाकी इश्यूज कई थे। तो जैसे नसों का था, हम्म। लात एक लेफ्ट लेग में पेन रहता था हम्म। चलने के टाइम। तो जैसे शटका होती है, शटका तो नहीं थी खैर, पता नहीं, आई डोंट नो कि क्या था, पर मेरे ऑपरेट हुई थी इसकी स्पाइन लास्ट ईयर। हम्म। तो वो पेन दूसरे लेग में था, इस लेग में नहीं था, इस लेग में हो गया। तो ये बिल्कुल अब खत्म हो गया है। क्या बात नंबर एक। है, अमेजिंग। और लास्ट में ये बता दो कि भी हम, हमारे पास टाइम कम है प्रेम जी, ये हाँ बता जी, हाँ दो जी। किस एज में, अच्छा, किस एज का फील कर रहे हो? मैं इस एज का, वैसे मेरी मशीन तो दिखाती 51, एज मेरी है ओह, 79 क्या बात है, इसके लिए प्लस।
इसके लिए तो क्लैप्स बनते हैं और ये हार्ट्स बनते हैं। आपसे बाकी तसल्ली से और बात करेंगे अगले सेशन में। इट्स बीन अमेजिंग एंड ऑनर टू टॉक टू यू। थैंक यू सो मच प्रेम जी। हमारे सीजन 7 के फिटनेस चैलेंज के विनर भी है ये। तो ये सारे रिजल्ट्स टेस्टिमनीज आर इनफ प्रूफ टू अंडरस्टैंड कि यूरिक एसिड और प्रोटीन का कोई कनेक्शन नहीं है, और यूरिक एसिड किससे होता है वो हमने समझ लिया। वर्क ऑन योर हेल्थ, वर्क ऑन योर डाइट, वर्क ऑन योर लाइफस्टाइल, एंड वेरी इंपॉर्टेंट, बी इन आइडल वेट, आइडल पैरामीटर्स ऑफ फैट परसेंटेज, स्पेशली विजरल फैट। तो आपको कभी भी ये दूर दूर तक चैलेंज नहीं आएगा, और है तो रिवर्स हो जाएगा। और ये सेशन अपने अपनों को दिखाना, सुनाना, बताना, यूट्यूब पे रिकॉर्डेड बहुत जल्दी डलेगा। थैंक यू वेरी मच। खड़े हो जाओ, हैप्पीनेस और एक्साइटमेंट के साथ अब विदा लेंगे। खड़े हो जाओ एवरीवन। जो जवान रहना चाहते हैं, जो कभी भी दर्दों में नहीं रहना चाहते, दवाइयां नहीं खाना चाहते, वो लोग खड़े हो जाओ। मैं भी खड़ा हो रहा हूँ, भगवान देख रहा है, यूनिवर्स देख रहा है। खड़े हो जाओ, खड़े हो जाओ। और बैक एंड टीम जल्दी से म्यूजिक चलाओ, डांस करते हुए विदा लेंगे। 1 और 2 मिनट्स का म्यूजिक लगा दो। थैंक यू वेरी मच। गॉड ब्लेस यू। बाय बाय।